खांसी तो बाटू खांसी हो रही है। दो बाटू बाबू को खांसी हो रही है तो क्या दे? एक चीज। एक चीज? क्या एक चीज? किटकैट। क्या दे? किटकैट। किट कैट? उससे क्या होगा? अच्छा होता। अच्छा होगा। किट कैट खाने से क्या हो जाता है? खांसी ठीक हो जाती है? खांसी इससे नहीं होती, फ्रूट खाने से खांसी होती है। फ्रूट्स खाने से खांसी होती है और चॉकलेट खाने से? चॉकलेट खाने से खांसी होती है और किटकैट खाने से अच्छा होता है।